वेलकम टू आवर चैनल इन्फॉर्मेशन फॉर यू में दोस्तों, बिहार एसएससी की तरफ से एक यहाँ पे एक नोटिस जो कि टीसीएस द्वारा जारी किया गया है। यहाँ पे आयोन अलर्ट, डियर कैंडिडेट, योर एडमिट कार्ड फॉर बीएसएससी टाइपिंग टेस्ट विल बी अवेलेबल फ्रॉम संडे जुलाई 11 2021 6 PM IST। फॉर डिटेल्स विजिट ऑफिशियल वेबसाइट। यहाँ पे बिहार एसएससी bssc.bihar.gov.in रिगार्डिंग TCS आयोन डिजिटल। यहाँ पे एक देख सकते हैं कि 6:16 पे एक मैसेज आया है, जो कि अभी मैं शूट कर रहा हूँ तो 6:19 हो रहा है। यहाँ पे अभी एक यहाँ पे बिहार आयोन TCS के थ्रू एक मैसेज यहाँ पे सभी कैंडिडेट को आ रहा है। यहाँ पे जो कि यहाँ पे देख सकते हैं कि जिसमें एडमिट कार्ड जारी करने के बारे में TCS बता रहा है। और हमारे बिहार एसएससी के ऑफिस पे जो नोटिस जो जारी हुआ था इससे पहले उसमें जो दिया गया कि आपको मेंस परीक्षा का ही एडमिट कार्ड पे काम दिया लेके जाना है। यहाँ पे फिर एक कन्फ्यूजन पैदा कर दिया गया है। देखिए आगे अब बिहार एसएससी की अब वेबसाइट पे क्या कुछ नोटिस आता है। यहाँ पे तो बताया जा रहा है कि 11 तारीख को एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा। यहाँ पे यही एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी दोस्तों। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें और हमारे चैनल पे नए आ गए तो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।